गाइज, ये जॉनसन का इंटीग्रेटेड कंट्रोल सिस्टम है SP3। तो इसकी कंपोनेंट की बात करें तो दोस्तों, कंपोनेंट में वही सेम टू कॉन्टेक्टर्स लगे हुए हैं। लाइन चौक, ट्रांसफार्मर, इंस्पेक्शन टू नॉर्मल, ड्राइव, मैन कॉन्टेक्टर, सॉरी मोटर कॉन्टेक्टर, PC कॉन्टेक्टर होगा, मैन कॉन्टेक्टर्स, MCB टर्मिनल, पावर टर्मिनल। ये SP3 कंट्रोल सिस्टम है। इसमें ये कंपोनेंट्स लगा हुआ है। उसके बाद सारे सप्लाई को MCB लगा हुआ, पेज बड़े वेंटर है। इसका लाइन ऑफ करने के लिए वॉइस कार्ड है, एक्सटर्नल कार्ड है, टर्मिनल है, कनेक्टर रैक्स है जिसे हम, और ये कंट्रोल वायरिंग पॉइंट्स है और वो पावर वायरिंग पॉइंट्स है। और ये इसका ट्रांसफार्मर, ये कूलिंग फ़ैन है, केबिन कूलिंग फ़ैन। और वो उसकी मशीन है, गियरलेस मशीन है और गियरलेस कंट्रोल सिस्टम है। और इसका ये आ रही है, ये जॉनसन का है, जॉनसन कंट्रोल। तो कैसा लगा दोस्तों वीडियो कम जॉनसन कंट्रोल के बारे में? तो ये रिक्वेस्ट करूँगा मेरे यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। ये सीरियल कम्युनिकेशन है, पैरेलल नहीं है, सीरियल है, फुल्ली सीरियल कम्युनिकेशन है। तो